कुल हु अल्लाह को 10 मरतबा जो बंदा पढ़ता है, एक तो जो अजर सवाब कुरान पढ़ने का था वो तो 3 कुरानों का मिल ही गया, लेकिन 10 मरतबा जो बंदा कुल हु अल्लाह पढ़ता है, ये सूरत पढ़ता है, ये सूरत अल्लाह को इतनी पसंद है, अल्लाह को इतनी महबूब है। वजह क्या है? इसमें रब की तौहीद बयान हो रही है, इसमें पूरा दीन बयान हो रहा है, इसमें पूरा ईमान बयान हो रहा है कि अल्लाह वो है जिसकी कोई औलाद नहीं है, न वो किसी का वालिद है, न वो किसी